नमस्कार। आज के इस अनुष्ठान में भाग लेने वाले कलाकार हैं सिलचर से श्रीमती बिंदु सिंह जी, श्रीमती राजकुमारी मिश्रा जी, बेंगलुरु से श्रीमती सलोनी श्रीवास्तव, श्रीमती पूजा यादव एवं सिलकुड़ी चाय बागान से श्रीमती सीमा वर्मा जी हैं। आशा है यह अनुष्ठान आप लोग को अच्छा लगेगा। आगे बालार्क प्रकाशन की ओर से और भी कविताएं प्रस्तुत करेंगे। अपना सुझाव कृपया भेजकर हमें अनुग्रहित करें और हमारे उत्साह को बढ़ाने की प्रेरणा दीजिए। नमस्कार। नमस्कार। बहुत ही सहजता से उन्होंने एक बार कवि को कहा था, मैं तो व्यापारी हूँ, जिनमें हृदय की उदारता है, आवेगों का तरंग है, देश, समाज और जाति के प्रति प्रेम है, हमदर्दी है। जो अन्याय, अनीति और अनैतिकता से आहत होते हैं, वे अपनी बात भले ही छंदबद्ध न कर पाएं, पर उनके शब्दों में विषय और अनुभूति रहती है। और अगर वह शब्द श्रोता या पाठक के मन को आलोकित करते हैं, विचार चिंतित करते हैं, तो वे कवि हैं, निश्चित ही कवि हैं। सुब्रत दत्त का जन्म सिलचर तारापुर के एक संभ्रांत परिवार में हुआ। शुभव्रत दत्त का 1950 के 28 अक्टूबर को जन्म हुआ। अत्यंत विनयी, सरल स्वभाव और बंधु वत्सल हैं। उनकी अकादमिक शिक्षा कई कारणों से पूरी न हो पाई। व्यवसाय देखना उनमें से एक था, पर शुभव्रत का साहित्य एक बहुत प्रति आग्रह रहा है और आज भी है। हार्दिक संपर्क है। कुछ एक जन उनके साथ आंतरिकता का स्तर बहुत गहरा है। बहुत अच्छा गाता है, इसलिए अनेक लोग, विशेषकर कवि, अपने मन की बात खुलकर करते हैं। शुभव्रत सुनते हैं, परामर्श देते हैं, पर वे दूसरे किसी से कहते नहीं। यह उनका विशेष गुण है। कविता लिखते हैं, पर संकोच में रहते हैं कि कहीं उनकी रचना कविता हुई या नहीं। तो आइए आपके सामने उनकी कुछ बांग्ला कविता हिंदी में अनुवाद कर आपके सामने बालार्क प्रकाशन की ओर से पेश है। विचार आपका। धन्यवाद। नमस्कार, मैं सलोनी श्रीवास्तव सुव्रत दत्त जी की कविता भारतवर्ष का पाठ कर रही हूँ। स्वदेश कहने से मेरी समझ थी सीमाहीन भुवनडंगा का मैदान और घाट, प्यार से अंकित हृदय में गांव और शहर, चरवाहों के सुर में बारिश, हवा चरवाती मेघ मल्लार, बारिश झड़ती पत्तों पर रंग और भी करते गहन, धुल जाते हर दिन में जमे धूल की परत। हे स्वदेश, तुम्हारे चारों ओर आज केवल मरीचिका की माया, वाकहीन चुपचाप झड़ते हैं पतझर, वृक्ष से कंकाल छाया। अब देश कहने में समझता हूँ हर घर में, मोहल्लों में धर्म की सीमा खिंची हुई, असमय में हार हीम करने वाली हवा चलती है। हर घर में आग का ताप, आग की शिखा, संगीत के कौन से धुन में उड़ता है धुआं। यह समय है वेदना व्याकुल, प्रतिपल दीपक राग में जले। कविता के शब्दों में जले हर अक्षर, आग जले तीखे अनुराग में। अब यह सभी प्रलय बिना उर्वर नहीं होगा, अब बिना प्रलय अनुमेय नहीं। कहाँ है नए दिन की सूची मुँह, अज्ञात काल का सूत्र, अब प्रलय छोड़ हमारा कोई भविष्य नहीं है। स्वदेश मुझे लगता था दिगंत तक है, सर पर है एक आकाश रंग का छत, ऋतु रंग में छिलती छाया, स्मृति नम्र खुली खिड़की पर, एक ही अंग में शोभायमान कोजागरी रात और रमजान के बाद की खुशी का चांद। इन बातों को सोचते सोचते सह समय डूब जाता है मंच सफल नाटक में। आइजो अंधार, आज भी अंधेरा है। माता भूमि पुत्रो अहम पृथ्व्या वेद में उल्लेख है, जिसका अर्थ है यह भूमि मेरी माँ है, मैं पृथ्वी का पुत्र हूँ। कवि रविंद्रनाथ अपनी एक कविता में कहते हैं,
सभी ठाव मेरा घर है, मैं वह घर ढूंढता हूँ तहे दिल से। कहने का अर्थ है कवि देश की सीमाएं नहीं चाहते हैं, इसलिए कवि शुभव्रत अपनी कविता भारतवर्ष में कहते हैं। स्वदेश का अर्थ उनके पास सीमाहीन भुवनडंगा मैदान और घाट, प्यार में अंकित गांव और शहर। पर क्या देखते हैं, हकीकत में कवि भावना एक तरह की मरीचिका है। उनका सोच बदल जानी है, धर्म भाषा आदि में हर घर बिलग है। ईर्ष्या घृणा द्वेष के ताप से तप्त है जनमन। वृक्ष के पत्ते झड़ गए और उसकी छाया पत्र पुष्पहीन कंकाल की तरह है। कवि कल्पना में या कोसगरी पूर्णिमा की रात और रमजान के बाद का चांद देश के अंग में एक साथ हो, अर्थात धर्मीय मेल मिलाप हो। इन्हीं बातों को सोचते सोचते प्रेक्षागृह में मंचस्व हो रहा बांग्ला नाटक आइजो अंधार यानी आज भी अंधेरा देख रहे थे तो उन्हें लगा स्वार्थ और साम्राज्य बाद अंधकार आज भी जनजीवन में अंधकार में डुबा रहा है। धन्यवाद। नमस्कार, मैं पूजा यादव शुभव्रत दत्त की कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। कविता का शीर्षक है बारिश से भीगी महीन धूप में। बारिश से भीगी ये महीन धूप में, बारिश से भीगी ये महीन धूप में, पेड़ों की हरियाली जुलूस, जड़ से जड़ हाथ पकड़कर, जड़ से जड़ हाथ पकड़कर तोड़ती है भेदभाव का अनड़ दीवार। जमीन भेद कर उठ आते चारे, जमीन भेद कर उठ आते चारे, दलबद्ध हो नाम लिखवाते जंग में। बारिश से भीगी ये महीन धूप में, पहाड़ से उतरती है झरना, कंकड़ पत्थर मिट्टी सशब्द, घाट के पास स्रोत के टान से नाचते हैं जैसे बी और धमाइल। नदी का जल कहता है कहानी, हम भी हैं तुम्हारे संग। कविता का आशय प्रस्तुत करने जा रही हूँ। बारिश के बाद भीगी धरती पर हल्की धूप में पेड़ों की हरियाली चमकने लगती है। उनकी जड़ें आपस में भेदभावहीन हो मिलती हैं। हर प्रकार के पेड़ के चारे अनुकूल परिवेश या उगकर आते हैं और जिंदगी की राह के युद्ध में वे दलबद्ध हो प्रस्तुत होते हैं, लड़ने के लिए अर्थात जीने के लिए। बारिश के बाद झरनों में जोश बढ़ जाता है। उनके बैग प्रचंड होते हैं, पत्थर कंकड़ मिट्टी को बहा ले जाते हैं। इसी तरह भिन्न भिन्न जीव में जब जब धर्मीय हो, सामाजिक हो, अनुष्ठानों में भेदभावहीन वे नाचने गाते हैं। बिहू असमीय जाति को मर्यादा का प्रतीक है, धमाइल बंगाली का। दोनों संप्रदाय आनंद मग्न हो नाचते गाते हैं। परस्पर का मेल मिलाप का अनूठा दृश्य का उदाहरण है जो कवि सामने रखता है। नमस्कार, बालार्क प्रकाशन की ओर से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। मैं श्रीमती राजकुमारी मिश्रा आदरणीय शुभव्रत दत्त जी की लिखी कविता का हिंदी अनुवाद आज पाठ करने जा रही हूँ। कविता का नाम है जुबिन गर्ग की याद में। मुक्त आकाश प्रकाश कर रहा, खुले नील आकाश के नीचे सहसा सोया शहर जागा। पंछी की चहचहाट में समय पहन लिया दोपहर का प्रकाश। बाउल हवा पत्तों से ताल ठोक गीत गाती है। महाउत्सव में नदी बह रही सागर की वंदना में। रात के अंत में कोई तो जरूर आया था दीवार लांघकर। हिम स्नान धूप का धुआं पूरा दिन अपलक निहार रहा। हवा के बैनर में अंबर नील मुक्त आकाश कर प्रकाशित
कर रहा। मेरा कोई जात नहीं, मेरा कोई संप्रदाय नहीं, मैं मानवता का पुजारी हूँ, मैं मुक्त हूँ, मैं हूँ कांचनजंघा। जुबिन गर्ग के बारे में कुछ बताने का मौका मिला है। जुबिन गर्ग का जन्म करीमगंज जिले में हुआ था। वह पृथ्वी विख्यात गायक थे। उनकी गला में अभूतपूर्व माधुर्य था। अचानक उनकी रहस्यजनक मृत्यु हुई। वह भी कहा जाता है कि उनकी मृत्यु रहस्यजनक है। जुबिन की अंतिम क्रिया में करोड़ों शोकग्रस्त लोग उपस्थित हुए थे। यह एक रिकॉर्ड है। जुबिन की तरह के कलाकार किसी जाति के नहीं, किसी संप्रदाय के नहीं होते। मानवता की भावना ही उनकी एकमात्र पहचान है। वही मुक्ति है, वही कांचनजंघा जैसा महत्व गंभीर और महान है। धन्यवाद। नमस्कार। आदरणीय शुभव्रत दत्त जी की बांग्ला कविता का हिंदी अनुवाद। ईश्वर। कुछ लोगों का स्वप्न था, स्वदेश है सीमाहीन। वे सोचते थे सुदिन आने पर ढह जाएगा दुख समय का दीवार। शब्दों की जड़ खोई है, अपना नित्य पथ चलना। मृत छाया के शरीर पर झर रहे निशब्द उतावले आलस्य। पृथ्वी पर टपकते धर्म की धूप में श्रमिकों के श्रम के सुरम्य उपासनालयों में निरंतर बज रही घंटा ध्वनि की ढलते छाया में दूर हथौड़ा और बेलचा हाथों में लिए क्लांत ईश्वर खड़े हैं काल से कालांतर तक। कवि का कहने का आशय है, कुछ लोग स्वदेश का अर्थ कहते हैं सीमाहीन भूमि। भेदभाव का दीवार सुदिन आने पर के बाद ढह जाएगा। इस तरह की बात की जड़ कर्म तत्परता में नहीं, आलस्य इस कदर छा जाता है जैसे मृत शरीर पर छा जाता। धर्म की धूप से पृथ्वी का ताप बढ़ रहा है। बागंबड़ में समय बर्बाद हो रहा है। जो श्रम करते हैं हथौड़ा बेलचा आदि से निर्माण कर रहे हैं। कवि कहते हैं वे ही ईश्वर हैं। जीव में शिव, श्रम में निर्माण, निर्माण में सफलता, सफलता में आनंद, आनंद में है ईश्वर। नमस्कार।